इधर एक गन लग गया है। ये वायर जाएगा लेफ्ट साइड में, है ना, ये जाएगा लेफ्ट साइड में उस दरवाजे में। उस दरवाजे का वायर उधर। अच्छा, उधर डंपिंग शीट लग गया है, इधर लगना बाकी है। तब तो पोंछ दो ना थोड़ा पानी से उसको। अच्छा ठीक। मिट्टी बदलेगा। अभी डस्ट बहुत है। दे दो ये। क्या दूं? सेंट्रल लॉक का, ये सेंट्रल लॉक का है ना अभी। इसमें डैम्पिंग शीट लग गया है, सेंट्रल लॉक लगेगा, उसके बाद पावर विंडो वाला करेंगे। ये हो गया फ्लिप की। तो कहाँ गया? आ रहा है। महिंद्रा का लोगो भी लग गया। लगाऊं? हाँ लगाइए। गाड़ी तो एक थोड़ा सा नया नया बना है ना। अच्छा, पूरा अच्छा। ठीक है भैया। हाँ ये आपका चाबी पुराना कटा ला। अच्छा, ये उसको आपका घर में फेंक, ये भैया आपका उसको फेंक दो। ठीक है, उसको फेंकी दो। अच्छा वो दरवाजा खोलने के लिए काम आएगा। अच्छा, ये दरवाजा खोलने के काम आएगा। भैया ये हल्का जो अटक रहा है अचानक ना, हाँ हाँ। वो जल्दी जल्दी फ्री होगा ना वो। अच्छा इसको हटाना मत पड़े भाई, है ना। अच्छा। हाँ नया बना है भाई चाबी। भाई कौन है? ठीक ठीक है। ठीक है, ये महिंद्रा दोनों लगा दी हूँ बढ़िया। हाँ हाँ, हाँ। मतलब कोई वो दिक्कत तो नहीं रहेगा ना, अरे मेरे अटक बड़े रहा भाई टेंशन मत लो। जिप करने के लिए बहुत चीज कर दियो। है। क्या हुआ वो आइटम बदनाम कर दो। ये फोल्ड होता है, ये फोल्ड करने का। दबाइए ना भैया, ये इसको दबाए के ना ऐसा अंदर अच्छा, करेंगे। अच्छा तब दबाएंगे तो खुलेगा। अच्छा ठीक है, ठीक ठीक। हैं? आ जाता। वो आइटम का फोन नहीं था मेरे को। वो आइटन वाला अभी नहीं किया, और रिमोट बना के रखा हूँ मैं। और इसके अंदर का जो सेंसर है वो कब होता है? ये जैसे नंबर रखे हो क्या? नंबर नहीं है अंदर कौन सा सेंसर कलर में का गाड़ी है? व्हाइट कलर का।
इसके सेंसर में कोई मॉडिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है। नहीं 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 भैया, वो आपका जो चाबी का जो इमोबिलाइजर वाला हाँ जो सेंसर है ना, हाँ, वो इसमें वो लगा डाला दिए। हूँ हाँ, तभी जाके गाड़ी स्टार्ट हाँ होगा। हाँ हाँ वैसा नहीं होगा बड़े हाँ, भैया। हाँ, ठीक ठीक। वो सेंसर काम किया कि ना दूसरा सेंसर डाले हो? इसका नहीं नहीं, सेंसर पुराना ही है भैया का। हाँ, ट्रांसपॉन्डर ब्लेड बस लगा है नया। ये बस यही सेंसर लगा। रहता है। हाँ, हाँ, तो मैं निकलूं भैया से ले लोगे? और क्या लगा? सेंसर और क्या लगा? भैया से बात कर लो भाई, पुराना मॉडल है। हाँ बस ये हो गया। इसमें इमोबिलाइजर लग गया है और अभी ये सब लगानी है, तो ये अभी फंक्शन काम नहीं करेगा, लगने के बाद होगा। और ये देखो मार्केट में लिखा है 6,500 मॉड्यूलर है। ये तब काम करेगा, ये अलग से लेना पड़ा है 1,000 रुपये का। ये इसको जब ऐसे मतलब लगने के बाद इसको जब लॉक करेंगे तो ये कांच अपने आप ऊपर हो जाएगा, 5500 रुपये देना फिटिंग कर। या जब लॉक कर देंगे तब कांच अपने आप ऊपर हो जाएगा। ये तब का है, ये मॉड्यूलर उस काम का है। हाँ ये देखिए लिखा है 2 डोर, 1,000 रुपये है इसका अलग से, RD कंपनी का। तब लॉक करेंगे तो मिरर अपने आप ऊपर हो जाएगा, यही इसका काम है। और चलिए, ये फ्लिप की हो गया। ये सबसे कॉमन है डिज़ाइन है, यूनिवर्सल डिज़ाइन है। और इसके साथ एक रिंग, ये की रिंग वाला ये है। एक और डिज़ाइन मेरे को पसंद था, वो थोड़ा हैवी था, तो जैसे बाकी यूट्यूब चैनल में देखा हूँ कि हैवी वाला थोड़ा ज़्यादा हिलता है तो टकराएगा तो कट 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 आवाज़ आता है, तो ये उससे लाइट वेट है, तो ये उतना मतलब हिलेगा, लेकिन हैवी क्या है, हैवी ज़्यादा टकराता है तो ज़्यादा आवाज़ करेगा, और ये लाइट वेट है तो इतना नहीं टकराएगा, तो लाइट वेट का ये एडवांटेज रहेगा इसमें। तो ये डिज़ाइन मेरे को, बाकी 6-7 डब्बा था, वो सब खोल खोल के चेक किया हूँ, तो यही की रिंग एक मेरे को अच्छा लगा है। गोल्डन कलर में बीच बीच में, और ये इसमें लाइनिंग है, जैसे इसमें क्रोम में लाइनिंग है, ये गोल्डन में। नहीं, मेरे को डिज़ाइन अच्छा लगा। और एक फ्लिपकी का तो यही एक ऑप्शन था, तो ये ठीक है। ये 800 रुपये चार्ज किया है इसका। सबका रेट अलग अलग बता दूंगा। ये देखो, ये पेयर में था इस बॉक्स में। ये अलग से मॉड्यूलर और ये अलग से फ्लिप की। और एक ये मैं पुराना वाला की दिखाता हूँ, ये नया इसमें बना के लगाया है, मैं एक पुराना दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसमें पुरानी फाड़ा है इसको, बस ये इसमें से ये सेंसर निकाला है, इससे लॉक अनलॉक हो सकता है, लेकिन और कोई काम का नहीं है। और इसका एक दूसरा की रखा हूँ घर में, तो इसीलिए इसको खुलवा दिया हूँ। अब ये अच्छा लग रहा है इसमें, मस्त।
जो बोला राइट लेफ्ट नहीं ला रहा है नॉट चल रहा ना बाहर में क्या हुआ है कपड़ा लेकर कपड़ा का वो साइड में एक मिनट बोला दादा आप वहाँ खोलो नंबर तब तक वाले गाड़ी में काम कर लोगे अरे गाड़ी तो ऊपर कर कांच ऊपर कर उनके गाड़ी में है ना दिक्कत क्लास गिर जाएगा तो फिर वो मैं पकड़ा हूँ ना चल दो लो भी अच्छा लगा जो कांच गिर जाएगा क्या वो अच्छा निकाल दिए हैं क्या वो कैंची अच्छा कहाँ गया वो पुराना वाला कैंची अच्छा ठीक आरडी वाला है ना वो पावर विंडो वायरिंग छुपवा देना लेकिन बोलते हैं हाँ वो तो मेट के नीचे आ जाएगा ना कौन सा वाला नहीं ऊपर डैशबोर्ड से हाँ वो वही बोल रहा हूँ हाँ ये डैम्पिंग थोड़ा स्लो काम है ना उसमें अच्छा वो काट दिए पहले ही वो मतलब काट दिया है पहले ही बस लगाने का हाँ वही डैशबोर्ड के अंदर अंदर से वायरिंग पहुंचाना नीचे से नहीं क्योंकि नीचे पानी जाता है ऐसा हाँ इतना खुला गाड़ी है वो पानी वानी लीक करता ही है ना तो मेन चीज़ है कि यहाँ कहाँ से लीक करेगा ये थोड़ा बीच बीच से आता है अभी तो खैर मैं सीलेंट कर लगा दिया हूँ तो उतना नहीं आता है लेकिन यहाँ कहीं से पकड़ के आता है ये देख रहे हो वाइट वाला हाँ लगाता हूँ तो मेन चीज़ है डैशबोर्ड के जो नीचे रहता है ना वो ठीक है कंपनी पैसा काहे का ले रही है गाड़ी में इसमें आता ही है इसमें अच्छा है नीचे तो हमको हमेशा रहता है बेचा मुझे i20 पुराना को बेच दियो बेच दिया क्यों मैं लूंगा ना इतना क्या लूंगा टॉप बुक किया हूँ पेट्रोल कैसा है बताओ ना बढ़िया है कि नहीं i20 सही है कि नहीं ना मतलब वो भी प्रीमियम भी है 10,60,000 पड़ रहा है वो लेकिन वो थोड़ा छोटा और ठीक है हैचबैक शहर के लिए नियास फिर मैं बोला i20 बस सब के सब बोलने लगे नियास यार मजा नहीं आएगा तेरे को जो लग्जरीपन उसमें है यही साई प्लाजा में तो इससे पहले भी अभी कुछ कर रहे हैं क्या? बॉडी मार्क का जो है मास्क का काम मेरा ही है अच्छा अरे हमारा काम बहुत है ना बताओ क्या नहीं किए हम लोग जीवन में बस तारीफ नहीं करने का करके निकल जाने का डीजे का भी काम था चल रहा है अभी लेकिन अभी बंद है अभी छोटा छोटा काम है हाँ जिनका मल्टीपल काम है उनके लिए आसान है ऐसा कुछ नहीं बहुत सब सोचते हैं सेटल हो जाओ स्थिर हो जाओ एक काम करके एक नॉट दो देखिए पप्पू भैया इधर है देखो ना वहीं पे पड़ा है ये वाला काला वाला ऊपर में देखो सीट के ऊपर देखो तो लगा रहे इसमें ये पावर विंडो और सेंट्रल लॉकिंग बेस है क्या ये तो बेस क्या है ये टॉप है लेकिन इसमें कोई एक्स्ट्रा ऐसे अलग से नहीं रहता पप्पू भैया क्यों नहीं है भैया टॉप में ऐसा इसमें ऐसे कुछ नहीं दिया रहता कितना पड़ा है आपको 10 भैया गिलास पकड़ो तो गिलास को पकड़ो क्या है डीजल है हाँ एवरेज क्या बताएगा 12-13 देता है हाईवे में और ऐसे 8-9 8-9 एसी भी है ना इसमें हाँ ये खुल भी जाएगा अपन खोलना चाहिए हाँ अभी तो अभी आ रहा है पैक्ड वाला भी आ रहा है पूरा एकदम हाँ वो तो नया अलग ही है वो तो वो ये वाला मॉडल उससे पहले का यार सिस्टम ऑटोमेटिक भी है क्या ये? 4x4 है ये 4x4 है रफ में चलाने के लिए
ये वो राजस्थान में मस्त चलता है ये, वहाँ सम में पूरा रेगिस्तान में। ये लेना था आपको, ससुर जी को इसमें बैठा था। तो शौक है कार वार का, तो लेके दे देना चाहिए। ले पटाते रहे आगे, 20 पेटी दे रहा हूँ मैं। नहीं दादा नहीं दे सकता। तो आप भी बोल देना, बोल रहा था। अभी तो गेम होता है ना। देख के मार देना मेरे को, नोट का बंडल में सह लूंगा। अभी दिवाली में अच्छा काम हुआ होगा आप लोगों का। दिवाली में अच्छा काम हुआ होगा। दिवाली एक नंबर। ठीक है, पूरा नीचे तक चला जाता है और वो पावर विंडो वाला। अभी पावर विंडो लगने का ना। हाँ। सर विंडो पुनीत, आराम से आराम से आराम से। जैसे अभी इनकी गाड़ी में भी सीट कवर लगा रहे हैं, एक बार आप देख लीजिए। नहीं अभी लगाएंगे। हाँ, मटेरियल आप देख सकते हैं, पकड़ के रखना। कुछ निकलेगा ना, कुछ निकलेगा ना। ये अभी कुछ नहीं होगा, मत निकालो, हो जाएगा। और क्या मशीन बैठा दो, खाली ये मशीन के लिए वायरिंग को कैसे करोगे जो पूरा चितिर मैट का नीचे तो रहेगा। हो तो क्या ये भैया बोला डैशबोर्ड के अंदर से डालना है। डैशबोर्ड का अंदर से मतलब नीचे नीचे पीछे पीछे दबा देने के लिए। हाँ, वो तो मैट का नीचे से, मैट के नीचे से नहीं डालना बोला, पानी जाता है, वही चीज मैं बोल रहा हूँ। अरे ये मैट का नीचे से वायरिंग तो वही तो बोल रहा हूँ, पानी जाता है। भगवान कहाँ से पानी जाएगा? अरे वो अंदर जाता है ना पानी। चलो ऊपर ऊपर से डैशबोर्ड से टाई देके पूरा बांधना पड़ेगा। हाँ, देखना पड़ेगा। ले लेना 20 रुपए एक्स्ट्रा ले लेना, ज्यादा इसमें 25 रुपए ले लेना। कल का लीव मेरे को फंसा दिया ना, कल मेरा काम था, कल परसों 2 दिन नहीं दूंगा। शादी करने जा रहा हूँ, 2 दिन नहीं रहूंगा। तेरे को तो पहले ही बताया था। कहाँ जा रहे हो? मैं 2 दिन नहीं रहूंगा। जा रहे हो? 2 दिन ना मैं रहूंगा ना समीर रहेगा। मेरे को नहीं पता कौन करेगा इसमें काम। नहीं, कल इनका भैया का कर दूंगा। हाँ, कुछ और पूछे तो बता दो, भाभी को नहीं बताऊंगा। नहीं, भाभी को बता के जा रहे हो? भाभी पा गया यार दादा। सुबह 9 बजे जब मैं एक गाड़ी कंप्लेन करूँगा, वहाँ से सीधा स्कूल से बच्चे कैसे क्लास जाओगे? बारी नहीं, 10वीं नहीं तो 4th क्लास में। हाँ भैया, गिलास को छोड़ दो जाना। इसको क्या करना है ये तो बताओ। इसको पकड़ के रखो, पकड़ के भी रखो और अंदर स्विच भी ले। स्विच कहाँ है, लेके आओ। हाँ भैया, स्विच वो पावर विंडो वाला कहाँ है? नहीं नहीं, वो बोले यहीं पे है, सफेद डब्बा में। सफेद डब्बा लगा दिया।
ये मॉड्यूलर उल्टा लगा रहे हो। वो रिमोट भी काम करेगा ना? नहीं वो नहीं करेगा? नहीं, शेड में 2 काम करता है, 3 काम। ठीक है। मॉड्यूलर का भी कनेक्शन नहीं देता हूँ।